हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे दोस्तों। आज हम इन स्पीकर सबवूफर को हम चलाएंगे क्रॉस ओवर के साथ। दोस्तों, ये सबवूफर का क्रॉस ओवर है, आप देख रहे हैं। हम इस क्रॉस ओवर के थ्रू इस सबवूफर को चलाएंगे और बिना क्रॉस ओवर के भी मैं चला कर दिखाऊंगा, ताकि आपको पता चले कि दोस्तों सबवूफर के बीच में ये क्रॉसओवर लगाने से क्या फ़र्क पड़ता है साउंड क्वालिटी में और क्या होता है। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आप सभी का धन्यवाद करता हूं मैं मेरे वीडियो में। तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं शुरू करता हूं। तो ये क्रॉसओवर में मैंने वायरिंग लगा दी है दोस्तों, देखिए इस तरह वायरिंग इसकी की है सब मैंने। और ये सबवूफर है जो 400 वोल्टेज आरएमएस पावर है, डुअल कोयल डुअल मैग्नेट में है दोस्तों। ये सबवूफर हम चलाएंगे इसके इस क्रॉसओवर के थ्रू, और आपको मैं दिखाऊंगा कि ये सबवूफर कितना स्मूथ चलता है और बिना क्रॉसओवर के कितना ये ओवर चलता है। तो दोस्तों, मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, मैं शुरू करता हूँ वीडियो दोस्तों। दोस्तों, मैं वीडियो को बीच में रोक रहा हूँ दोस्तों, थोड़ा। दोस्तों, आज हम इस पर चला रहे हैं गाना, देखिए इसकी आवाज़ और कितना स्मूथ चलता है दोस्तों। ये दोस्तों देखिए देखिए ये बीच में लगाकर हम चला रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये लगाकर हम चला रहे हैं दोस्तों, कितना स्मूथ चलता है दोस्तों, देखिए। और अब दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, यहाँ से हम इसको बंद करेंगे दोस्तों। आप मेरे साथ बने रहिए। दोस्तों हम इसको बंद करेंगे। दोस्तों, और हम इसमें लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए, आपको मैं दिखाता हूँ। हम इसको लगाकर देखेंगे कि अब डायरेक्ट में कैसे चलता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, हमने ये डायरेक्ट कर दिया है जिसके आउट, और हम देखेंगे कि अब सबवूफर कैसा चलता है। देखिए ये दोस्तों, ये डायरेक्ट एम्पलीफायर से आया हुआ है। कितना ये वाइब्रेट कितना करता है दोस्तों, देखिए देखिए देखिए। और अब मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों, देखना। अब दोस्तों मैं इसको लगाकर आपको दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें मैं लगाकर दिखा रहा हूँ आपको।
अब देखो दोस्तों, इसमें हमने लगाया है ये कॉस ओवर है इसका। कॉस ओवर के थ्रू हम साउंड में